तो फाइनली दोस्तों हमारी बोट जो है बनकर पूरी कंप्लीट हो चुकी है और इसको चलाने के लिए हमने जो एक पीछे मोटर लगा दी और इसके कनेक्शन कर लिए और इसके नीचे हमने थर्माकोल लगा दिया ताकि ये पानी में आसानी से चल सके। भोला भाला था सीधा साधा था मैं।